So in this chapter we'll be discussing about vertical relations, and it first says जैसे हम लोगों ने firms और consumers के बीच का relation पढ़ा है, उसी तरीके से हमें firms to firms का भी relation पढ़ना important है, because there are many firms जिनके लिए जो buyers होती हैं वो दूसरी firms होती हैं, जैसे कि जो intermediate goods sell करते हैं. We are just revising right now what we have done yesterday, and you can match up with your running notes or the other notes that you have made. So now they are saying that there are at least two reasons of why the relationship between this manufacturer and this retailer is different from the relationship between the firm and the final consumer. Number one, they are saying that firms that sell directly to the consumers controls most of the variables such as the price, quantity, advertising, sales, service, etc. जिसकी वजह से उन firms के पास या उन retailers के पास ज़्यादा control होता है over this demand. However, in this case, the seller, that is the manufacturer, does not have that much of control over the demand of the product. So these factors, this final demand, fall beyond the manufacturer's control. And for example, they are saying कि हमें सेल सर्विस कैसे प्रोवाइड करना है, एडवर्टाइजिंग कैसे करना है, वो सब रिटेलर का डिसीजन होता है, रिटेलर का इन्वेस्टमेंट होता है. तो मैन्युफैक्चरर के गुड्स के ऊपर भी उसका इम्पैक्ट पड़ता है, बट वो ये सारी चीज़ें मैन्युफैक्चरर के कंट्रोल से बाहर होती हैं. दैट इज़ वाई नंबर वन दिस रिलेशनशिप इज डिफरेंट. नंबर टू, दे आर ऑल्सो सेइंग कि जो रिटेलर्स में हमारा कॉम्पिटिशन भी एग्जिस्ट करता है, जो जनरली कंज्यूमर्स के बीच में कॉम्पिटिशन एग्जिस्ट नहीं करता. कंज्यूमर्स सिर्फ अपना विलिंगनेस टू पे के बेसिस पे देखते हैं कि उनको कहाँ से परचेज करना है. सो दे आर सेइंग दैट इन पर्टिकुलर दिस रिटेल प्राइस, दिस इज एन एसेंशियल डिटर्मिनेंट इन ऑर्डर टू फाइंड दिस डिमांड, एंड दिस रिटेल प्राइस इज सेट बाई द रिटेलर, नॉट द मैन्युफैक्चरर. सो इन समरी वी कैन से दैट द डिमांड फेस्ड बाई अ मैन्युफैक्चरर डिपेंड्स ऑन द प्राइस that it sets, that is the wholesale price जिस price पे manufacturer retailer को sell करता है, and on a host of other factors, but these other factors are not under the control of the manufacturer, instead they are under the control of the retailer. Second point, they are saying that retailers compete with each other whereas consumers do not compete with each other. ये सब मैंने आपको flow में, दो point में, flow chart में कल लिखवाया था. If you have the notes, you can see. Then they say that in particular each retailer cares about the wholesale price, क्योंकि उसके लिए वो price as a cost act करता है, as well as wholesale price paid by the retailers. This is so because the wholesale price determines the marginal cost for the retailers, and each firm's equilibrium profit is a function of all firms' marginal cost. So there are two reasons to justify that a special treatment is required between these relations, between the manufacturer and the retailer, जहाँ पे retailer एक purchaser है और manufacturer एक seller है, but इनका relationship normal buyer और seller की तरह नहीं होता है, इनका एक vertical relationship exist करता है, और retailer manufacturer के या upstream firm के profit को भी impact करता है. So when we say vertical relations, we mean that there are two firms in sequence along the value chain. Value chain means in the production, these two firms are in sequence. And normally we will refer to the case of manufacturer selling to one or several retailers. However, the analysis in this chapter will apply. Mostly जो हमने कल डिस्कस किया था उसमें सिर्फ एक अपस्ट्रीम फर्म थी जो कि एक डाउनस्ट्रीम फर्म को अपना प्रोडक्ट सेल कर रही थी, जैसे कि या तो फ्लावर सेल कर रही थी या फिर सीमेंट प्रोड्यूस सीमेंट सेल कर रही थी. बट अभी जब हम लोग फर्स्ट टॉपिक रिवाइज कर लेंगे तो उसके बाद फिर हम लोग रिटेलर कॉम्पिटिशन और एक्सटर्नैलिटीज, मैन्युफैक्चरर कॉम्पिटिशन, उन सब एस्पेक्ट्स पे भी डिस्कस करेंगे. सो नाउ वी आर मूविंग ऑन टू द एस्पेक्ट कि ठीक है, क्योंकि मैन्युफैक्चरर्स के कंट्रोल में इतनी सारी चीज़ें नहीं होती हैं, तो मैन्युफैक्चरर चाहता है कि किसी तरीके से वो अपने प्रोडक्ट की डिमांड को कंट्रोल कर पाए, इसीलिए वो एक वर्टिकली इंटीग्रेटेड सिनारियो में जाना चाहता है डाउनस्ट्रीम फर्म के साथ. बट अलॉन्ग विद दैट, जो क्लॉजेज होते हैं कॉन्ट्रैक्ट में, उसको वर्टिकल रिस्ट्रेंट्स बोला जाता है, क्योंकि एक तरीके से फिर जो रिटेलर का कंट्रोल होता है फाइनल प्रोडक्ट के ऊपर, उसकी डिमांड को इन्फ्लुएंस करने के लिए, वो कंट्रोल रिमूव हो जाता है. सो दैट इज़ वाई जनरली दिस डाउनस्ट्रीम फर्म ये थोड़ा हेजिटेट करते हैं अपस्ट्रीम फर्म के साथ जाने के लिए. फॉर एग्जांपल, जो मैन्युफैक्चरर है वो रिटेल फर्म को बोल सकता है कि आप एक मिनिमम या मैक्सिमम प्राइस चार्ज कीजिए, क्योंकि उससे हमारे प्रॉफिट इंक्रीज होंगे. इस स्टेटमेंट को कि क्यों एक मैन्युफैक्चरर बोलता है रिटेल फर्म को मैक्सिमम एक मिनिमम प्राइस तो डेफिनेटली चार्ज करना है, वो हम मैन्युफैक्चरर कॉम्पिटिशन जब डिस्कस करेंगे, इन दैट केस वी आर गोइंग टू अंडरस्टैंड दिस लाइन मोर क्लियरली.
So then we start with this topic that we did yesterday, double marginalization and two part tariff. अब आप जब भी ये टर्म सुनेंगे आपको इतना डबल मार्जिनलाइजेशन ये क्लियर होना चाहिए कि दो तरह की फर्म्स हैं, अगर वो वर्टिकली सेपरेटेड होती हैं तो उन दोनों को अपना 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 एम आर इज इक्वल टू एम सी देखना पड़ेगा, जिसकी वजह से वर्टिकली सेपरेशन के केस में प्रॉफिट लेवल रिड्यूस हो जाता है दोनों फर्म्स का. दिस इज वॉट वी मीन बाई डबल मार्जिनलाइजेशन. और इस डबल मार्जिनलाइजेशन की प्रॉब्लम की वजह से वर्टिकली इंटीग्रेटेड सिनारियो एक प्रेफरेबल सिनारियो है अगर हम इकोनॉमिक के वेलफेयर की बात करते हैं, टेकिंग इन टू अकाउंट बोथ प्रोड्यूसर सरप्लस एंड कंज्यूमर सरप्लस. एंड टू पार्ट टैरिफ मीन्स दैट इन ऑर्डर टू इंक्रीज द प्रॉफिट ऑफ द मैन्युफैक्चरर, मैन्युफैक्चरर अपना एक नॉर्मल वेरिएबल प्राइस चार्ज करता है जो पर यूनिट प्राइस होता है, दैट इज द होलसेल प्राइस. एंड उसके अलावा वो एक फिक्स फीस चार्ज करता है रिटेलर से. सो बाय डूइंग दिस प्रॉपर वर्टिकल इंटीग्रेशन नहीं होता है, बट मैन्युफैक्चरर कुछ हद तक प्राइसेस को कंट्रोल कर पाता है और अपने प्रॉफिट्स को इंक्रीज कर पाता है. सो डू यू वॉन्ट मी टू रीड दिस, या फिर मैं एक बार ये डायग्राम एक्सप्लेन कर दूँ? वॉट डू यू वॉन्ट, शैल आई रीड द पीपीटीज और शैल आई जस्ट एक्सप्लेन दिस डायग्राम अगेन? एक बार जल्दी से बता दो, या तो सिर्फ 3 स्लाइड हैं, प्रॉपर लाइन बाय लाइन डिस्कस कर लेते हैं सिंस यू गाइज आर नॉट सेइंग एनीथिंग. I'll just revise everything probably. So they are saying that suppose that there is a manufacturer that is an upstream firm and a downstream firm. ये सब मैंने आपको बुलेट पॉइंट्स में कल लिखवाया था, साइड बाय साइड अपने नोट्स देखते हुए चलना. एंड सपोज दैट फर्म आर दिस रिटेलर फर्म इज थॉट ऑफ एज द बेस्ट रिटेलर, वाई वाइल दिस फर्म मैन्युफैक्चरर इज द होलसेलर, या जो वो गुड सप्लाई कर रहा है रिटेलर को. एंड इन्होंने यहाँ पे एग्जाम्पल लिया है, सपोज दिस एन इज एन ऑयल रिफाइनरी फर्म एंड दिस आर इज अ गैस स्टेशन. एंड सपोज कि हमारा जो टोटल डिमांड है दैट डिमांड इज डिपेंडेंट अपॉन दिस प्राइस लेवल डी पी, वेयर इन दिस प्राइस लेवल इज द रिटेल प्राइस दैट इज सेट बाई द रिटेलर. एंड एज रिगार्ड्स विद द प्रोडक्शन वी आर टेकिंग अ सिंपल पॉसिबल स्ट्रक्चर, ये मैंने आपको प्रोडक्शन फंक्शन के फॉर्म में लिखवाया था, एंड विच इज लाइक टू प्रोड्यूस वन यूनिट ऑफ आउटपुट, वन यूनिट ऑफ इनपुट इज रिक्वायर्ड. एंड वेयर इन वी डिस्कस द एग्जाम्पल ऑफ दिस टीवी सेट, कि अगर एक रिटेलर को एक टीवी सेट सेल ऑफ करना है तो उसको मैन्युफैक्चरर से एटलीस्ट एक टीवी सेट रिक्वायर्ड होगा. इन एडिशन वी आर सेइंग दैट सपोज आर की कोई और एडिशनल कॉस्ट नहीं है और जो भी उसका कॉस्ट आता है वो सिर्फ उसका होलसेल प्राइस से आता है जो कि वो अपना मैन्युफैक्चरर को पे करता है. एंड देन वी सेड दैट सपोज मैन्युफैक्चरर हैज़ अ कॉन्स्टेंट मार्जिनल कॉस्ट दैट इज एम सी. I'm going very quickly because we are just revising what we did yesterday. If you guys want me to stop somewhere and explain any point, you can unmute or you can message. I'll explain the point again. And then they are saying that suppose we are starting with a situation जहाँ पे हमने ये case one करके लिखा था कि एक vertically integrated firm है M and R, they are vertically integrated firm. And since we are saying कि retailer किसी भी तरह का retailer को कोई और cost नहीं होता है, तो अगर vertically integrated firm है सोचो ये wholesale price है, ये merely एक transfer price हो जाएगा, transfer price from the manufacturer टू दी रिटेलर. एंड इन दिस केस जो हमारा टोटल प्रॉफिट है दैट विल बी पी माइनस सी डी पी. सो ये मैंने इक्वेशन कल आपको एक्सप्लेन की थी, वेयर इन दिस पी इंटू डी पी दिस इज टोटल रेवेन्यू एंड कॉस्ट इंटू डी पी दिस इज द टोटल कॉस्ट. सो प्रॉफिट विल बी टोटल रेवेन्यू माइनस टोटल कॉस्ट. एंड देन वी आर सेइंग लेट दिस पी एम बी दी प्राइस दैट मैक्सिमाइजेज द टोटल प्रॉफिट. नाउ दिस इज दिस वॉज केस वन. नाउ लेट अस डिस्कस केस टू, दैट इज वेन द फर्म्स आर सेपरेटेड. So let us say that the contractual relations between this is such that M and R are confined to the determination of this wholesale price. In other words, M अपना wholesale price determine करेगा और retailer को ये choose करना है given this price level उसको कितना input produce करना है या कितना product purchase करना है from this manufacturer. So the first point to make is that under these circumstances total profit for the two firms are lower than they would be under the vertical integration. We know the reason. The reason is double marginalization. Slowly we are proceeding towards that only. So now under vertical separation, this retailer will choose to maximize P minus W, जहाँ पे ये W इसका marginal cost है, जिस cost पे इसको ये good मिल रहा है manufacturer से.
इनफैक्ट डब्ल्यू इज इफेक्टिवली आर्स मार्जिनल कॉस्ट. सो एवरीथिंग इज रिटन इन योर पीपीटीज. इट्स जस्ट दैट इफ यू हैव योर ओन नोट्स इट बिकम्स इजियर टू अंडरस्टैंड एंड इजियर टू रिवाइज रादर देन रीडिंग फ्रॉम द पीपीटी और रीडिंग फ्रॉम योर बुक. वंस यू आर डन विद योर नोट्स देन यू कैन रेफर टू योर बुक्स और द पीपीटीज. सो देयरफॉर टू रेप्लिकेट द सोल्यूशन अंडर वर्टिकल इंटीग्रेशन M would have to offer retailer a wholesale price which is equal to its marginal cost. तो ये मैंने आपको कल लिखवाया था that is W is equal to C. पर अगर ऐसा हो जाएगा आप नोट्स में देखना फर्स्ट पॉइंट हमने लिखवाया है. अगर ऐसा हो जाएगा W equal to C तो फिर हमारा होलसेलर का प्रॉफिट लेवल जीरो हो जाएगा. Then they are saying therefore it is optimal for this manufacturer to sell this wholesale price above this marginal cost. सो सेकेंड केस हमने लिखा था डब्ल्यू इज ग्रेटर देन कॉस्ट. बट अगर ऐसा है इसका मतलब जो रिटेलर है वो अपना इस पी एम से जो पहले वो प्राइस चार्ज कर रहा था उससे ज़्यादा प्राइस चार्ज करेगा क्योंकि अब उसका कॉस्ट भी इंक्रीज हो गया है. होलसेल प्राइस इंक्रीज हुआ है मतलब कि रिटेलर का कॉस्ट इंक्रीज हो गया है. एंड सर्टेनली जब प्राइस इंक्रीज होएगा हम लोगों का तो क्वांटिटी रिड्यूस हो जाएगी एंड दिस इज नॉट अ गुड थिंग फॉर द फर्म्स इफ वी टेक द मैन्युफैक्चरर एंड द रिटेलर टुगेदर. So then we explained this entire concept with the help of this diagram wherein we are saying that this is the marginal cost, that is a constant cost of the wholesaler, and this is the demand curve. This curve is representing the marginal revenue curve. Y-axis we are taking price level, x-axis we are taking quantity. So we are saying case one is that suppose this PM is a monopoly price for a vertically integrated firm. So vertically integrated firm का monopoly price हमारा PM है और ये यहाँ पे हमारा say this is point A. I don't remember what I wrote this point as yesterday. Suppose this is point A, तो vertically integrated firm के case में हमारा MR is equal to MC सिर्फ एक बार होता है and in this case our equilibrium quantity is QM. But अगर ये हम लोगों का vertical separation हम case देखेंगे तो हम लोगों का ये MR equal to MC marginalization दो बार होएगा, एक बार रिटेलर के लिए होएगा और एक बार होलसेलर के लिए होएगा और जिसकी वजह से हमारा जो रिटेलर प्राइस है वो इंक्रीज हो जाएगा क्योंकि होलसेलर अब जो हमने ये सेकंड केस यहाँ डिस्कस किया ना W greater than C जब हमारा वर्टिकली सेपरेटेड होता है तो यहाँ पे हम बोल रहे हैं दिस W इज इक्वल टू PM. इसका मतलब रिटेलर को अगर अपना प्रॉफिट इंक्रीज करना है देन इट हैज टू चार्ज अ प्राइस विच इज ग्रेटर देन दिस PM जो कि उसकी अपनी मार्जिनलाइजेशन कंडीशन के थ्रू डिराइव होगा. Then we said that this rectangle pi r pi m जो separation के बाद आया है, this rectangle is less than as compared to this red rectangle. Therefore, this vertically separated scenario is not good for the for both the firms and vertically integrated scenario is good. This they are explaining this diagram again over here and this is termed as the double marginalization problem. Under vertical separation, there are two monopoly pricing decisions that are being made. ये भी मैंने आपको फ्लो चार्ट में कल बनवाया था पाई आर एंड पाई एम जो दो मोनोपोली डिसीजंस हम लोग मेजर करते हैं जबकि अगर हम कंबाइंड प्रॉफिट्स अगर लेंगे वर्टिकली इंटीग्रेटेड सिनेरियो में वो हम लोगों के ज़्यादा होंगे एज कंपेयर्ड टू दी वर्टिकली सेपरेटेड सिनेरियो. इसीलिए हम ये बोलते हैं दैट डबल मार्जिनलाइजेशन प्रॉब्लम इज ऑफन ट्रीटेड एज एन आर्ग्यूमेंट विच इज़ इन फेवर ऑफ दिस वर्टिकली इंटीग्रेटेड थिंग. Then we will see that apart from this double marginalization problem, vertical separation का सिर्फ एक ये solution नहीं है कि हम vertically integrate हो जाएं. In fact, अगर हमें अपने profit increase करने हैं तो हम vertically separated रहते हुए भी profit increase कर सकते हैं अगर हम एक limited contractual options में चली जाती हैं upstream firm that is manufacturer and the retailer. So ये जो limited contractual options है इस case में हमने two part tariff discuss किया था कल जहाँ पे जो मैन्युफैक्चरर है वो एक फ्रेंचाइजी फी चार्ज करेगी और एक अपना वेरिएबल फीस जो वो चार्ज करती है होलसेल प्राइस चार्ज करेगी. इसको नॉन लीनियर कॉन्ट्रैक्ट भी बोला जाता है. सो देन वी डिस्कस दैट सपोज दिस मैन्युफैक्चरर सेट्स W इज इक्वल टू C जो उसका कॉस्ट है उसी पे वो चार्ज कर रहा है और जो मैन्युफैक्चरर का प्रॉफिट होएगा वो ये फिक्स्ड फी फ्रेंचाइजी फी हो जाएगी. देन वी से दैट दिस प्रॉफिट लेवल इज इक्वल टू PM माइनस C एंड DPM. DPM अब
उस डायग्राम्स को हम पीएम रेफर कर रहे हैं जो हमारा वर्टिकली इंटीग्रेटेड, अगर आप डायग्राम देखोगे जो ये जो पीएम है ये वर्टिकली इंटीग्रेटेड के बाद प्राइस लेवल है। तो हम ये बोल रहे हैं कि अगर हम लिमिटेड कॉन्ट्रैक्चुअल ऑप्शंस में भी चले जाते हैं तो भी हमारा ये पीएम चार्ज हो सकता है, और अगर पीएम चार्ज हो रहा है तो हम लोगों का जो प्रॉफिट लेवल है वो ऑलमोस्ट सेम होएगा एज इट इज एन इट इज अ वर्टिकली इंटीग्रेटेड फर्म। सो लिमिटेड कॉन्ट्रैक्चुअल ऑप्शन सच एज टू पार्ट टैरिफ से भी हम लोग सेम लेवल का प्रॉफिट डिटरमिन कर सकते हैं। सो देन दे आर सेइंग फर्स्ट फ्रॉम द पॉइंट ऑफ व्यू ऑफ द फर्म्स, ये मैंने आपको तीन पॉइंट्स में कल लिखवाया है, दिस कॉन्ट्रैक्ट इज एफिशियंट, दैट इज इट मैक्सिमाइजेज देयर जॉइंट प्रॉफिट्स, एंड दिस इज सो बिकॉज द मार्जिनल कॉस्ट टेकन इन टू अकाउंट बाई द रिटेलर, दैट इज द होलसेल प्राइस W, इज इक्वल टू द ट्रू मार्जिनल कॉस्ट, एंड अकॉर्डिंगली द रिटेलर सेट्स द प्राइस लेवल एट द ऑप्टिमम लेवल, और ये प्राइस लेवल हमारा पीएमई होएगा जो कि हमारा वर्टिकली इंटीग्रेटेड सिनेरियो के अंदर होता है। सेकेंड पॉइंट इज बाय प्राइसिंग दिस वे द रिटेलर रिसीव्स टोटल ग्रॉस प्रॉफिट दैट इज पाई इक्वल टू पाई एम, दैट इज ग्रॉस ऑफ दिस फ्रेंचाइजी फी, एंड देयरफॉर इट इज विलिंग टू पे दिस फिक्स्ड फी एज पाएम जो कि उसका प्रॉफिट डिटरमिन हो रहा है, एंड फाइनली जो मैन्युफैक्चरर है इट विल रिसीव जीरो इन टर्म्स ऑफ वेरिएबल प्रॉफिट, क्योंकि आप देखो फर्स्ट लाइन में ही हमने लिखा है यहाँ पे कि W इज इक्वल टू C है, तो उसको पर यूनिट कोई प्रॉफिट नहीं होएगा, बट उसको मोनोपोली प्रॉफिट जरूर होएगा क्योंकि उसके अलावा वो ये एक फिक्स्ड फीस भी चार्ज कर रहा है। नाउ वी कैन कंक्लूड, जो मैं कह रही थी कि कंक्लूजन बचा हुआ है, सो वी आर सेइंग कि अगर हमारे नॉन लीनियर कॉन्ट्रैक्ट्स पॉसिबल हैं, जैसे कि अभी हमने देखा एक टू पार्ट टैरिफ जैसा सिस्टम अगर हम अडॉप्ट कर सकते हैं, सो इन दैट केस द ऑप्टिमल सोल्यूशन अंडर वर्टिकल सेपरेशन विल बी एग्जैक्टली सेम एंड आइडेंटिकल एज इन द केस ऑफ वर्टिकल इंटीग्रेशन इफ वी हैव सम अदर टाइप्स ऑफ कॉन्ट्रैक्ट। एंड इन फैक्ट अ जनरल पॉइंट इज दैट अलाउइंग फॉर फिक्स्ड फीस the upstream firm's profit, that is manufacturer's profit maximization problem, is essentially equivalent to the maximizing joint profits of both the manufacturer as well as the retailer, and then finding the maximum fixed fees that the downstream firm is willing to pay. मतलब ये बोल रहे हैं कि अगर हमारा ये fixed fees जैसा concept हो सकता है तो manufacturer या जो upstream firm है वो पहले ये देख ले कि वो कितना मतलब economy में कितना हमारा PM market में ये जो PM है price, अगर vertically integrated firm होती तो ये कितना और कहाँ तक charge कर सकते हैं इस MR is equal to MC के बाद, और उसके बाद मैन्युफैक्चरर फर्म ये डिसाइड करे कि उसको अपना फिक्स्ड फी कितना लेना है। तो पहले वो अपना पीएम लेवल डिसाइड कर ले, एनालाइज कर ले, और उसके बाद फिर फिक्स्ड फी डिसाइड करे। इस डायग्राम के हिसाब से अगर हमारा मार्जिनल कॉस्ट इज इक्वल टू डब्ल्यू अगर मैन्युफैक्चरर यहाँ पे सेट करता है तो ये जो डिफरेंस है बिटवीन दिस सी एंड पीएम दिस इज एक्चुअली द फिक्स्ड फीस जो कि मैन्युफैक्चरर चार्ज कर सकता है फ्रॉम दिस रिटेलर, और उसके बाद वो अपना सेम प्रॉफिट लेवल ये लोग डिराइव कर सकते हैं जो वर्टिकली इंटीग्रेटेड फॉर्म के अंदर भी डिराइव कर रहे थे। सो दिस इज व्हाट वी आर कंक्लूडिंग। बट अभी जो हमने ये सारे केसेस डिस्कस किए हैं उसमें हमने कुछ अजम्पशंस ली हैं, जैसे कि हमने रियलिटी में तो ये होता है कि हमारी बहुत सारे रिटेलर्स होते हैं जो एक दूसरे के साथ कॉम्पीट करते रहते हैं, एंड इन दैट केस हमारी ये जो फ्रेंचाइजिंग फी और नॉन लीनियर कॉन्ट्रैक्ट्स वाली चीज़ें हैं ये कहाँ तक सक्सेसफुल हो पाएंगी वो अभी हम नेक्स्ट टॉपिक में डिस्कस करेंगे। सो इस केस में तो हमने अज्यूम किया है कि किसी भी तरह का कोई कॉम्पिटिशन नहीं है किसी भी स्टेज में मतलब ना तो मैन्युफैक्चरिंग में कोई कॉम्पिटिशन है ना ही हमारे रिटेलर में कोई कॉम्पिटिशन है। सेकेंड चीज हमने यहाँ पे अज्यूम की है कि कंप्लीट इंफॉर्मेशन है, रिटेलर को ये पता है कि मैन्युफैक्चरर को कितना कॉस्ट हो रहा है और वो हमसे होलसेल प्राइस कितना चार्ज कर रहा है, मैन्युफैक्चरर को ये पता है कि कितना हम लोग पीएम तक चार्ज कर सकते हैं, बट रियलिटी में ऐसी चीज नहीं होती है कि कंप्लीट इंफॉर्मेशन सबके पास हो। देन दे आर सेइंग कि जो ये हमने नॉन लीनियर कॉन्ट्रैक्ट्स के बारे में बात की है उसी तरीके से ये जो मैन्युफैक्चरिंग फर्म है एक मैक्सिमम रिटेल प्राइस सेट कर सकती है और ये उस रिटेलर को बोल सकती है कि हम आपको अपने गुड्स जब ही प्रोवाइड करेंगे जब आप एटलीस्ट ये पीएम प्राइस चार्ज करेंगे, क्योंकि अगर ये पीएम प्राइस चार्ज करते हैं मतलब ये अपना जो होलसेल प्राइस है इक्वल टू पीएम कर देते हैं, सो इस केस में तो कोई जरूरत ही नहीं है फिक्स्ड फी चार्ज करने की, इन्होंने तो डायरेक्टली इम्पोज ही कर दिया कि आपको इस पीएम प्राइस पे आपको ऑपरेट करना है, सेल करना है, और फिर हम लोग अपने प्रॉफिट्स, हमारा जो टोटल प्रॉफिट होगा वो मैक्सिमाइज हो जाएगा। सो दीज आर सर्टेन
base by imposing maximum retail price or by going into two-part tariff, vertically integrated firm ki tarah profit earn kiya ja sakta hai by the manufacturer and by the retailer. It is not necessary ki ye firms vertically integrate ho. Guys, are we clear with this topic? Please let me know. Only then I will proceed to the next part, that is retailer competition. सो अभी जो हमारे नोट्स बनेंगे वो सिर्फ रिटेलर कॉम्पिटिशन के एस्पेक्ट से बनेंगे. उसके बाद इट इज मोस्टली थ्योरी, वी विल डिस्कस दैट थ्योरी. बट प्लीज लेट मी नो इफ दिस डबल मार्जिनलाइजेशन प्रॉब्लम, टू पार्ट टैरिफ, इम्पोजिंग दिस मैक्सिमम रिटेल प्राइस एंड द रिलेशनशिप बिटवीन मैन्युफैक्चरर एंड रिटेलर, इज दिस क्लियर टू ऑल? गाइस, देयर आर 13 स्टूडेंट्स इन दिस क्लास, प्लीज रिस्पॉन्ड. मैं अपने दो इक्विपमेंट्स को अवॉइड करके बोल रही हूँ, एक्सक्लूड करके बोल रही हूँ. ओके, सो नेक्स्ट वीक, अभी तक हमने अजम्पशन लिया था कि हमारा किसी भी तरह का रिटेलर कंपटीशन एग्जिस्ट नहीं करता है और सिर्फ एक ही रिटेलर है. नाउ सेकंड थिंग इन दिस चैप्टर वी विल कंसीडर this retailer competition. If you want, you can make the notes. There are just two cases in this. It is better wo hum thoda short mein pehle discuss kar le, then we'll go back to PPT. So we are saying ki retailer competition hai, that means suppose there are two firms, RN, R1 and R2, jo ki ek manufacturer se goods ko lena chahti hain. And as we say in economics, macro and micro economics mein, jab hum bolte hain ki agar hum koi bhi do consumers le rahe hain, wo conclusion hamara end consumers ke liye bhi valid hoga. तो यहाँ पे भी हम वही चीज बोल रहे हैं कि अगर हम दो रिटेलर के एस्पेक्ट से डिस्कस करेंगे तो वो हमारा एन डाउनस्ट्रीम फॉर्म, मतलब एन रिटेलर्स के लिए भी वो कंक्लूजन वैलिड होएगा. नाउ इन दिस केस वी आर सेइंग दैट सपोज मैन्युफैक्चरर्स का मार्जिनल कॉस्ट इज कॉन्स्टेंट एट सी. देर आर नो डायग्राम्स इन दिस, जस्ट सम थिंग्स टू अंडरस्टैंड. सो वी आर सेइंग दैट सपोज मैन्युफैक्चरर का मार्जिनल कॉस्ट वही है जो स्मॉल सी हमने कॉन्स्टेंट एज्यूम किया था. एंड वी आर सेइंग कि ये जो हमारा आर आई रेफर्स टू आइदर R1 और R2, एंड इफ वी आर टेकिंग एन रिटेलर्स तो RN तक जाएगा. सो वी आर एज्यूमिंग दैट दीज रिटेलर्स डू नॉट हैव एनी अदर वेरिएबल कॉस्ट एक्सेप्ट this wholesale price, जिस price पे इनको ये good मिल रहा है. Also there are no capacity constraints. No capacity constraints मतलब कि इस W price पे ये जितना भी इस manufacturer से purchase करना चाहती हैं, जितनी भी quantity purchase करना चाहती हैं, ये retail firm उतनी quantity purchase कर सकती हैं. किसी भी तरह की कोई इसके ऊपर constraint नहीं लगाया हुआ है. So now we are saying that suppose there are two cases. Case one, when there is no retailer competition, no retailer competition. So in this case we are saying that अगर कोई retailer competition ही नहीं होगा तो हमने already discuss किया है कि हमारा जो wholesale price है वो manufacturing की cost के equal होएगा, और जो हमारा price है उस case में हमारा PM के equal हो जाएगा. This is the case जो अभी हमने इससे पहले discuss किया था, अगर vertically integrated firm है या फिर किसी भी तरह का non-linear contract exist करता है तो हमारा price will be equal to PM. Now consider case 2 कि हमारा रिटेलर कॉम्पिटिशन एग्जिस्ट करता है. देयर इज रिटेलर कॉम्पिटिशन, R1 एंड R2 बोथ वॉन्ट्स कि उनको मैन्युफैक्चरर से वो गुड मिल जाए. सो इस केस के अंदर चाहे हमारा ये जो मैन्युफैक्चरर है वो अपने जो कॉस्ट है उसी कॉस्ट पे सेल करे टू द रिटेलर, बट इन दिस केस द प्राइस दैट द रिटेलर विल चार्ज विल बी लेस देन द प्राइस जो कि हमारा अगर रिटेलर कॉम्पिटिशन नहीं होता उस केस में होता. मतलब अगर हमारा ये PM, सपोज वी आर सेइंग दैट दिस PM इज इक्वल टू 200, अगर हमारा किसी तरह का रिटेलर कॉम्पिटिशन नहीं है, और अगर रिटेलर कॉम्पिटिशन है तो ये जो प्राइस है रिटेलर प्राइस है ये हमारा 150 हो जाएगा. इसका रीजन क्या है? क्योंकि अब ये जो R1 और R2 है ये एक तरह के बटरा कॉम्पिटिशन में इन्वॉल्व है. बटरा कॉम्पिटिशन मतलब कि ये लोग अपना प्राइस कॉम्पिटिशन में इन्वॉल्व हो जाते हैं, जहाँ पे ये मार्केट के अंदर भी
मिनिमम प्राइस में अपने गुड को सेल करना चाहते हैं, ताकि जो राइवल फर्म है अगर उन्होंने किसी और मैन्युफैक्चरर से कुछ कॉन्ट्रैक्ट कर भी लिया है तो भी उस फर्म के पास से उस फर्म्स के जो भी कंज्यूमर्स हैं वो इस रिटेलर फर्म को स्विच कर जाएं। सो जब बर्ट्रा कॉम्पिटिशन होता है, बर्ट्रा कॉम्पिटिशन मतलब जब हमारा प्राइस कॉम्पिटिशन होता है, सो उस केस में मिनिमम प्राइस के लिए हमारा जो ऑप्टिमम सोल्यूशन होता है वो होता है कि हमारा मिनिमम प्राइस चार्ज हो। बट इन दिस केस सपोज कि जो हमारा डब्ल्यू इज इक्वल टू सी पे इनको होलसेलर ने दिया एंड इन्होंने प्राइस चार्ज किया इक्वल टू दिस डब्ल्यू जो इनका होलसेलर प्राइस है, बट क्योंकि अब यहाँ पे रिटेलर कॉम्पिटिशन है और ये चीज़ मैन्युफैक्चरर को पता है कि यहाँ पे रिटेलर कॉम्पिटिशन है, तो आप ये देखो कि जो रिटेलर्स हैं वो कंज्यूमर्स हैं और कंज्यूमर्स में आपस में कंपटीशन चल रहा है कि हमें एक चीज़ परचेज करनी है, तो मैन्युफैक्चरर को ये बेनिफिट हो जाता है कि वो अपने होलसेल प्राइस को मैक्सिमम प्राइस पे ले जा पाए। इसका मतलब जो ऑप्टिमल सोल्यूशन होगा, मैक्सिमम प्राइस हम कितना चार्ज कर सकते हैं, अगेन वी आर सेइंग देयर इज कंप्लीट इंफॉर्मेशन टू द मैन्युफैक्चरर, तो मैन्युफैक्चरर एक ऐसा होलसेल प्राइस चार्ज करेगा जो कि इस पीएम के इक्वल होएगा, द प्राइस दैट विल बी इक्वल टू दिस पीएम। क्योंकि अब देखो ऐसा कोई भी कंपटीशन कंज्यूमर्स के बीच में नहीं होता है, इनफैक्ट फर्म्स तो अपने प्राइस को कम करना चाहती हैं ताकि कंज्यूमर्स उनसे परचेज करें, जो कि रिटेलर करना चाहेगा जब वो कंज्यूमर्स को सेल करेगा। बट यहाँ पे क्योंकि एक ही सेलर है और हमारे बायर्स हैं, तो हमारा एक तरीके की मोनोपोली हो गई है मैन्युफैक्चर की साइड से, सो वो अपना मैक्सिमम प्राइस चार्ज करेगा जितना भी वो प्राइस चार्ज कर सकता है। सो इन दिस सिनेरियो दी मैन्युफैक्चरर विल हैव अ प्रॉफिट दैट इज इक्वल टू दिस पाई एम, और उसको किसी भी तरह की उसको फ्रेंचाइजी फी या फिक्स्ड फी चार्ज करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। So in this case we say that the wholesale price which is charged by the manufacturer is equal to this maximum price that will be charged, that is PM, if there is retailer competition. Whereas as you can see in this case over here, case 1, कि जब वो पहले किसी तरह का retailer competition exist नहीं करता था तो W is equal to C charge करते थे. So this is the difference between when there is no retailer competition and when there is retailer competition. There is another aspect, अभी तो हमने यहाँ पे बोला कि जो ये retailer firms हैं इनमें हमारा बर्ट्रा कॉम्पिटिशन चल रहा है, मतलब प्राइस कॉम्पिटिशन चल रहा है। अगर इस केस में हमारा R1 और R2 फर्म्स में कूर्नो कॉम्पिटिशन होगा, कूर्नो कॉम्पिटिशन क्या होता है, जब हम आउटपुट के बेसिस पे कॉम्पिटिशन करते हैं, सो इन दैट सिचुएशन जो ऑप्टिमल सोल्यूशन होएगा फॉर द मैन्युफैक्चरर, क्योंकि यहाँ पे वो सेलर है, ऑप्टिमल सोल्यूशन विल बी कि होलसेल प्राइस वो कुछ इस तरीके से चार्ज करेगा कि वो इस मैक्सिमम प्राइस के तो नीचे होएगा, क्योंकि अब यहाँ पे प्राइस कंपटीशन नहीं हो रहा है, आउटपुट कंपटीशन हो रहा है, तो मैन्युफैक्चरर अपना मैक्सिमम आउटपुट सेल ऑफ करना चाहता है, इस वजह से वो अपने प्राइस लेवल को बहुत ज्यादा इंक्रीज नहीं कर सकता, बट एट द सेम टाइम वो कुछ प्रॉफिट डेफिनेटली अर्न करेगा, तो ये जो उसका होलसेल प्राइस है ये होलसेल प्राइस उसकी कॉस्ट से ग्रेटर होएगा। सो फ्रॉम दिस इक्वेशन 1 एंड फ्रॉम दिस इक्वेशन 2 we can conclude one thing and that is कि जैसे जैसे हमारा competition increase होता है retailers के बीच में, उतना ही ज़्यादा optimal price level charge करेगा manufacturer, the greater the competition between retailer the higher will be the optimal price level, optimal wholesale price rather. So this happens when there is retailer competition. So you can note this down and we will refer to this. We will read this once from PPT also. Let me know when you are done writing.
ऑल राइट ओके सो लेट अस जस्ट गो थ्रू दिस फ्रॉम पीपीटी ऑल्सो रिटेलर कॉम्पिटिशन नाउ कंसिडर द केस that there are two downstream firms, that is R1 and R2, and all of the results we will present here are equally true in the case if there are n downstream firms. जो हमने discuss किया कभी भी micro macro में भी हम सिर्फ simplicity के लिए दो firms लेते हैं conclusions more or less हम बोलते हैं same ही होंगे irrespective of the number of firms. Now assume as before कि manufacturer का marginal cost small c है whereas each retailer has no other variable cost other than this wholesale price and there are no capacity constraints that is retailers can buy as much as they want from the manufacturer. Whereas without retailer competition wholesale price is set equal to this marginal cost and this leads the retailer to set a price that is equal to this PM. But with retailer competition, when this W is equal to C, this would lead to a retail price below this monopoly. The reason for this is because the retailer have an incentive to set a lower price and steal the market share from its rival retailer. Now specifically if we are saying suppose that the retailers compete at this Bertra model competition then in equilibrium the retail price will be equal to the wholesale price. Recall that wholesale price is the retailer's marginal cost. क्योंकि हमारा प्राइस कॉम्पिटिशन चल रहा है बटरा मॉडल के अंदर इसलिए एंड इफ दिस डब्ल्यू इज इक्वल टू सी एज बिफोर देन दिस प्राइस विल बी इक्वल टू दिस सी एंड बोथ मैन्युफैक्चरर्स एंड रिटेलर्स प्रॉफिट वुड इवेंचुअली बी जीरो. अगर हम ये बोलते हैं कि वो अपना पीएम प्राइस नहीं चार्ज करेगा तो हमारा पी इक्वल टू सी हो जाएगा दैट इज किसी को भी कोई एक्स्ट्रा प्रॉफिट नहीं होगा. सो अंडर दिस बटरा कॉम्पिटिशन द ऑप्टिमल सोल्यूशन वुड बी टू सेट डब्ल्यू इज इक्वल टू पीएम इंस्टेड. क्योंकि अब अगर मैन्युफैक्चरर को पता है कि रिटेलर्स में आपस में इतना कॉम्पिटिशन चल रहा है किसी को कोई प्रॉफिट नहीं होने वाला है तो इससे अच्छा तो यही है कि हम डब्ल्यू इज इक्वल टू पीएम चार्ज कर ले. जो मैंने आपको यहाँ पे लिखवाया है डब्ल्यू इज इक्वल टू PM चार्ज कर ले एटलीस्ट उससे हमारा प्रॉफिट लेवल इंक्रीज हो जाएगा. सो फॉर दिस होलसेल प्राइस रिटेलर सेट इन इक्विलिब्रियम देन इट विल बी P इज इक्वल टू PM एंड द मैन्युफैक्चरर विल गेट द एंटायर मोनोपोली प्रॉफिट एंड देयर विल बी नो रिक्वायरमेंट फॉर चार्जिंग दिस फ्रेंचाइजी फी विच विल बी इक्वल टू जीरो. सो इट कैन बी शोन दैट व्हेन रिटेलर्स कॉम्पीट ऑन दिस कूर्नो मॉडल then the manufacturer's optimal solution is to set a wholesale price which is between this W. यहाँ पे ये जो W है ये इसकी cost को refer कर रहा है जो अगर वो अपना cost के equal इस W को ले and it will be less than this PM. Reason मैंने आपको explain कर दिया है. In general, the greater the degree of competition between the retailers, the higher will be the optimal wholesale price. क्योंकि जितना ज़्यादा competition retailers के बीच में increase होएगा, उतना ही retailers अपने price को कम charge करने की कोशिश करेंगे from the consumers. तो wholesale price manufacturer को लगेगा इससे better तो मैं ही अपना price increase कर लेता हूँ ताकि maximum profit मुझे मिल जाए because ये तो in any case अपना price level कम ही रखने वाले हैं. Next we need to discuss is investment externalities. I don't think you need to make any type of notes herein. मैं आपको पहले explain कर देती हूँ इसका मतलब क्या है. तो क्योंकि हमने ये discuss किया है कि हमारा जो retailer है उसी के पास direct control होता है कि वो sales में कितने effort कर रहा है advertisement में कितने effort कर रहा है. तो ऐसा भी हो सकता है कि हमारा suppose दो retailers हैं और दोनों के पास same type के goods हैं. तो एक रिटेलर ने तो बहुत अच्छे से इन्वेस्टमेंट किया है एडवर्टीजमेंट के ऊपर और सपोज उसका जो सेल्स सर्विस है या जो उनके जो सेल्स एग्जीक्यूटिव है उनको बहुत अच्छे से ट्रेनिंग दी है ताकि अगर कोई कंज्यूमर आए तो वो अच्छे से उस प्रोडक्ट के फीचर्स के बारे में डिस्प्ले कर सके. जैसे कि सपोज हम इलेक्ट्रॉनिक्स की बात करते हैं कंप्यूटर्स और से लैपटॉप्स और अदर इलेक्ट्रॉनिकल इंस्ट्रूमेंट्स अगर हम उनकी बात करते हैं सो उन्होंने अपने सेल्स एग्जीक्यूटिव को एक बहुत अच्छी ट्रेनिंग दी है. तो अब क्या होगा, अब जो सपोज रिटेलर वन ने अच्छी ट्रेनिंग दी हुई है अपने बहुत अच्छा इन्वेस्टमेंट किया हुआ है एज कंपेयर टू दिस रिटेलर टू, तो पर जो प्राइस लेवल है सपोज द प्राइस लेवल ऑफ दिस रिटेलर टू इज
लेस देन एज कम्पेयर टू द प्राइस लेवल वन, ये तो नेचुरली होगा क्योंकि अगर रिटेलर ने अपना इन्वेस्टमेंट ज़्यादा किया हुआ है तो उसको प्राइस भी, उसको रिकवर करने के लिए प्राइस भी ज़्यादा करना पड़ेगा. बट अगर आइडेंटिकल गुड्स हैं तो कंज्यूमर्स क्या करेंगे, वो इस रिटेलर वन के पास जाएंगे और यहाँ से उन अपने सारे फीचर्स के बारे में समझेंगे जो भी उनको उस प्रोडक्ट के बारे में जानना होगा, एंड देन दे विल गो टू दिस रिटेलर टू एंड दे आर गोइंग टू परचेज दिस प्रोडक्ट. हम लोग भी क्या करते हैं, अगर आप आई डोंट नो, मेरे साथ तो ये एक दो बार हुआ है. सो फॉर एग्जाम्पल, अगर हम कोई नया इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट लेने गए तो उसके लिए पहले हम जाके उसको चेक करेंगे शॉप के ऊपर, फिजिकली उसको देखेंगे क्या उसके कंडीशंस हैं, क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं एक्सेट्रा, और फिर हम वहीं के वहीं ऑनलाइन चेक करेंगे अमेजोन पे कितने का मिल रहा है, फ्लिपकार्ट पे कितने का मिल रहा है, कोई एक्स्ट्रा डिस्काउंट तो नहीं है, फेस्टिवल डिस्काउंट तो नहीं चल रहा वहाँ पे, तो हम कंपेयर करते हैं और जहाँ से फिर हमको सस्ता मिलता है हम वहाँ से परचेज करते हैं. तो इसको हम बोलते हैं इन्वेस्टमेंट एक्सटर्नैलिटी. इन्वेस्टमेंट एक्सटर्नैलिटी, एक्सटर्नैलिटी आप लोगों ने माइक्रो में पढ़ा होगा कि एक्सटर्नैलिटी रेफर्स टू पॉजिटिव और द नेगेटिव इफेक्ट ऑन अ पार्टी व्हेन इट इज़ नॉट डायरेक्टली इन्वॉल्व्ड इन दैट पर्टिकुलर ट्रांजेक्शन. यहाँ पे ट्रांजेक्शन का मतलब है कि रिटेलर वन ने कुछ किया अपने कस्टमर्स के लिए पर उसको बेनिफिट मिल गया, रिटेलर टू को बेनिफिट मिल गया, तो इसको हम इन्वेस्टमेंट एक्सटर्नैलिटी बोलते हैं. ये हमारा कार्स के उसमें भी यूज़ होता है कि अगर सपोज कोई कार मैन्युफैक्चरर है और उन्होंने अपने अपने अपनी पर्टिकुलर उस कार मॉडल के लिए एम्प्लॉयज़ हायर किए हैं जिसमें उन्होंने बताया है कि आपको कस्टमर्स को पहले कैसे वेलकम करना है और उसके बाद कैसे अप्रोच करना है, तो कुछ ट्रेनिंग जो होगी वो तो उस प्रोडक्ट से लिमिटेड होगी, स्पेसिफिक टू दैट प्रोडक्ट होगी, बट उसके अलावा उस एम्प्लॉय को एडिशनल जो ट्रेनिंग मिलती है वो ट्रेनिंग उसको बाकी कार्स को भी सेल ऑफ करने के लिए हेल्प करेगी. तो उस तरीके से जो ये कार मार्केट है वहाँ पे भी हमारा एक्सटर्नैलिटी अकर होती है. सो फर्स्ट विल नाउ रीड व्हाट इज इन्वेस्टमेंट एक्सटर्नैलिटी एंड इसको हम कैसे रिमूव कर सकते हैं. देयर आर टू एस्पेक्ट्स जो कि मैन्युफैक्चरर्स या रिटेलर्स अडॉप्ट, ये रिटेलर्स के बारे में है तो रिटेलर्स अडॉप्ट करते हैं ताकि इन्वेस्टमेंट एक्सटर्नैलिटीज अकर ना हो. सो आई होप लेमन टर्म्स में आपको समझ आ गया होगा वॉट इज इन्वेस्टमेंट एक्सटर्नैलिटी. सो दे आर सेइंग सपोज दैट वी आर डीलिंग इन अ कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स दैट इज पर्सनल कंप्यूटर्स लैपटॉप्स एक्सेट्रा. नाउ फ्रीक्वेंटली दीज आर कॉम्प्लेक्स प्रोडक्ट्स फॉर विच सेल्स एफर्ट इज वेरी इंपॉर्टेंट एंड इन पर्टिकुलर कंज्यूमर्स गेन अ ग्रेट डील फ्रॉम दिस सर्विस प्रोवाइडेड एट द पॉइंट ऑफ सेल. नाउ सपोज दैट वन रिटेलर makes a large investment in the sales effort so that it attracts a large number of consumers to its store. And suppose that second retailer makes no investment at all but sells the product at a lower price as compared to first retailer. So one possible outcome is that many price conscious consumers will first visit the retailer to learn about the available products and then will visit the second retailer to purchase the preferred product at a lower price level. So this situation is termed as externality and the investment in sales effort by the first retailer will benefit both the retailers. And in fact, if the price consumers are price conscious, then it will mostly benefit the second retailer, jinka price kam hoega, and this second retailer will in a way free ride on this first retailer. And as a consequence, the incentives for investment in this retail service will be very low for the first retailer jisne actually investment kiya hai. But iska nuksan kiske upar aayega, manufacturer ko bhi suffer karna padega. Jaise humne first chapter start karte hi पहला पॉइंट जो डिस्कस किया था कि मैन्युफैक्चरर के कंट्रोल में नहीं होती हैं चीज़ें की डिमांड कैसे इंक्रीज या डिक्रीज करेगी. तो अगर अब इस रिटेलर वन का लोग आउटपुट प्रोड्यूस परचेज नहीं कर रहे हैं देन इट इज़ डिफ़िकल्ट फॉर द मैन्युफैक्चरर आल्सो क्योंकि वो भी उसको उसका आउटपुट एक तरीके से सेल नहीं होगा. सो अब इसका जो फर्स्ट सोल्यूशन है कि ये कैसे अपना चेंज कर सकता है दैट इज़ मतलब कैसे कंट्रोल कर सकता है दैट इज़ रीसेल प्राइस मेंटेनेंस. रीसेल प्राइस मेंटेनेंस होता है जहाँ पे मैन्युफैक्चरर ही इम्पोज कर देता है एक मिनिमम प्राइस जो कि इनको सारे रिटेलर्स को एटलीस्ट उतना प्राइस चार्ज करना होता है. सो आई अगेन फर्स्ट एक्सप्लेन दिस इन लेमन टर्म्स. सो रीसेल
प्राइस मेंटेनेंस क्या है कि सपोज अगर हम एलेक्सा की बात करें, मैं एलेक्सा का एग्जांपल इसलिए ले रही हूँ क्योंकि एलेक्सा के टाइम मैंने ऐसा किया था व्हेन आई वेंट टू परचेज दिस. मैंने इसका पहले वो एक छोटा आता है एक बड़े वाला आता है तो पहले जाके ठीक से समझा इसमें क्या है एंड देन आई चेक इट ऑन दिस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स ऑल्सो. तो अब मैन्युफैक्चरर तो सेम है, अगर वहाँ से परचेज नहीं करेंगे तो दूसरे साइट से परचेज कर लेंगे. बट एक तरीके से कुछ कंज्यूमर्स ऐसे भी होंगे, चलो ऑनलाइन तो सबके पास है, बट अगर कोई दो रिटेल स्टोर्स हैं तो कुछ कंज्यूमर्स ऐसे भी होंगे जिनको ये पता होगा कि ठीक है R2 पे तो सस्ता मिल रहा है बट वो बहुत दूर है, उसके लिए हमें ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट भी इनकर करना पड़ेगा, टाइम भी लगाना पड़ेगा. तो ठीक है अगले वीकेंड जाके देखेंगे, उसके बाद जाके देखेंगे. तो क्या होता है, पोस्टपोन होती रहती है और जो अल्टीमेट लॉस होता है वो मैन्युफैक्चरर को भी लॉस होता है. तो इसलिए मैन्युफैक्चरर क्या बोलता है, वो बोलता है अपने सारे रिटेलर्स को, मतलब सपोज यहाँ पे R1 और R2 है, तो वो इन दोनों को बोलेगा कि आपको कुछ तो कुछ मिनिमम प्राइस तो डेफिनेटली चार्ज करना है, मतलब आप लोग 200 से कम प्राइस लेवल नहीं चार्ज कर सकते हो. इसके ऊपर चार्ज कैसे करना है वो आपकी मर्जी है, बट एटलीस्ट आप 200 प्राइस तो चार्ज करोगे. तो अगर ये मैन्युफैक्चरर अपने इस प्राइस को इतना ज्यादा हाई सेट कर दे जिसकी वजह से रिटेलर्स के पास ऑप्शन ही ना बचे कि वो इस प्राइस को और इंक्रीज कर पाए, तो इस तरीके से एक यूनिफॉर्म रिटेल प्राइस, एक यूनिफॉर्म रिटेल प्राइस मेंटेन किया जा सकता है. सो वी आर सेइंग दैट इफ दिस मिनिमम प्राइस इज हाई इनफ एवरी रिटेलर विल स्टिक टू इट, दैट इज एवरी रिटेलर विल प्राइस एट द यूनिफॉर्म प्राइस लेवल. गाइज डिड यू गेट दिस कॉन्सेप्ट, ये जो यूनिफॉर्म प्राइस लेवल है ये कैसे मेंटेन कर सकते हैं? Did you get it? Yeah, what do we mean by this RPM? This is one of the solution through which this manufacturer can in somewhat remove this this type of externality. Please let me know, is this clear? What is RPM? Guys, I'm asking a question, please respond. क्या हुआ है, आर यू गाइस मेकिंग नोट्स ऑफ दिस, व्हाई आरंट यू रिस्पोंडिंग? यस भव्या, बट व्हाट हैज हैपेंड टू अदर्स नोट्स ऑफ दिस आल्सो? ओके युवराज, देन इन दैट केस आई विल ट्राई टू स्पीक एट अ लेस स्पीड सो दैट आप नोट्स अच्छे से बना पाओ. आई थिंक अगर आपको पहले बता देते तो अच्छा होता. सो एनीवेज, all right, so I'll try to speak slowly. So yeah, so this is resale price maintenance, that is the manufacturer imposes a minimum price on the retailers and so that हमारा जो investment externality से एक retailer को नुकसान होता है जिसकी वजह से फिर manufacturer को नुकसान होता है वो उसको थोड़ा सा reduce कर पाए. So if this minimum price is very high or high enough such that every retailer will have to stick to it, there is no point of increasing the price मोर देन दैट, क्योंकि उसकी वजह से हमारा कंजम्पशन और जो आउटपुट का डिमांड है वो रिड्यूस हो जाएगी. एंड दैट इज एवरी रिटेलर विल प्राइस एट द यूनिफॉर्म मिनिमम प्राइस लेवल, बट देन द प्रीसीडिंग प्रॉब्लम नो लॉन्गर एग्जिस्ट, दैट इज नॉट इवन प्राइस कॉन्शियस कंज्यूमर्स गेन फ्रॉम परचेजिंग फ्रॉम अ डिफरेंट रिटेलर दैन द फर्स्ट वन दे विजिट. Therefore, the benefits from increased sales accrue to the retailer who actually makes this investment. अगर हमारा किसी भी तरह का अब ये प्राइस कॉम्पिटिशन एग्जिस्ट ही नहीं करेगा, यूनिफॉर्म प्राइस लेवल मेंटेन करेगा, तो फिर जो रिटेलर इन्वेस्टमेंट करेगा सेल्स सर्विस को इम्प्रूव करने के लिए या फिर अपनी एडवर्टीजमेंट पे इन्वेस्टमेंट करेगा, उसी सेलर को उसी रिटेलर को ज़्यादा बेनिफिट होएगा. और जो सेकेंड रिटेलर है जिसने बिल्कुल इन्वेस्टमेंट नहीं किया है वो फ्री राइड नहीं कर पाएगा रिटेलर वन की इन्वेस्टमेंट के ऊपर. अब मैंने आपको कहा था कि दो सॉल्यूशंस हम कर सकते हैं फॉर टू अवॉइड दिस इन्वेस्टमेंट एक्सटर्नैलिटी. तो फर्स्ट तो था रीसेल प्राइस मेंटेनेंस एंड द सेकंड इज एक्सक्लूसिव टेरिटरीज. सो एक्सक्लूसिव टेरिटरीज इसमें क्या होता है कि अगर हम लोगों ने एडवर्टीजमेंट किया है तो वो एडवर्टीजमेंट दोनों रिटेलर्स को बेनिफिट कर सकता है. सो एक तरीका इसमें ये होता है कि रिटेलर्स को टेरिटरीज असाइन कर दी जाए, ये तुम्हारा इलाका है ये हमारा इलाका है. ऑब्वियसली नोबडी कैन स्टॉप द कस्टमर्स टू गो फ्रॉम वन लोकेशन टू अदर लोकेशन. वी आर फ्री टू परचेज आर सेल फोन्स फ्रॉम व्हाट चाइना, दुबई, यूएस. वी आर फ्री टू परचेज
गुड बैग्स एंड डू शॉपिंग फ्रॉम व्हाट दिस सिंगापुर और पेरिस, जहाँ पे भी सस्ता सामान मिलता है, हमें कोई रोक नहीं सकता है. बट बेनिफिट ये हो जाता है कि जिस रिटेलर ने जिस टेरिटरी में अपना एडवर्टीजमेंट किया है, उसी टेरिटरी के लोगों को लगेगा कि ठीक है, इस रिटेलर ने किया है तो हम यहीं से जाके लेंगे. उसके एडवर्टीजमेंट दूसरे जगह पे डिस्प्ले नहीं होगी, जिसकी वजह से दूसरे रिटेलर को बेनिफिट नहीं होएगा. सो दिस इज व्हाट दे आर ट्राइंग टू से, दैट बाय असाइनिंग दीज एक्सक्लूसिव टेरिटरीज, इन्वेस्टमेंट एक्सटर्नालिटीज कैन बी रिड्यूस्ड, सो दैट द रिटेलर विच हैज एक्चुअली पुट इन द इन्वेस्टमेंट इन द एडवर्टीजमेंट, दैट रिटेलर शुड गेट द मैक्सिमम बेनिफिट आउट ऑफ दैट. एंड द रिटेलर टू शुड नॉट फ्री राइड ऑन द रिटेलर वंस इन्वेस्टमेंट. सो आई विल जस्ट रीड दिस. Advertising provides a similar instance of an inter-relator, sorry, retailer externality. Suppose that a car dealer pays for local TV advertising. So advertising expenditures will increase the demand, which in turn will benefit all the car dealers selling the same car and not just the dealer जिसने advertising cost incur की है. That is, if there is a second dealer dealing in the same car in the same area, then part of the increase in sales go to the second dealer. And in this case, the RPM, that is this resale price maintenance, would probably not do the job of correcting the externality. But other vertical restraints can help to reduce this investment externality. And this other option is exclusive territories. So this exclusive territories, it means it is a type of vertical restraint wherein each retailer is allocated a given territory that other retailers have no access to. For example, car manufacturers have an exclusive dealer in each European country. इन्होंने एग्जाम्पल दिया है, जैसे कि जो जर्मन फियाट डीलर है वो फ्रांस में डायरेक्टली कार सेल नहीं कर सकता है. सो द एक्सक्लूसिव टेरिटरीज डू द जॉब बिकॉज ऑफ द डीलर्स एडवर्टाइजिंग कैंपेन इज कन्फाइंड टू दैट पर्टिकुलर एक्सक्लूसिव टेरिटरी. देन टू समराइज, व्हेन रिटेलर्स मस्ट मेक इन्वेस्टमेंट इन सेल्स एफर्ट दैट बेनिफिट सेवरल रिटेलर्स, वर्टिकल रिस्ट्रेंट सच एज दिस RPM, that is the resale price maintenance and the exclusive territories, may help by correcting this inter retailers externalities. So humne discuss kiya investment externality kya hoti hai aur unko kaise, kis mechanism, kis type ke vertical restraint ke through. Vertical restraint matlab hamara jo bhi ye firms hai manufacturer, kis tarike se apna jo retailer hai, इसलिए हमने वर्टिकल वर्ड यूज किया है, उसको रिस्ट्रेन कर सकता है, उसको रोक सकता है, कंट्रोल कर सकता है. सो देयर आर टू मैकेनिज्म्स ऑफ दैट. फर्स्ट इज RPM, रीसेल प्राइस मैकेनिज्म मेंटेनेंस, जिसपे मैन्युफैक्चरर ही एक हाई प्राइस इम्पोज करते ताकि रिटेलर्स एक यूनिफॉर्म प्राइस पे ही अपना प्रोडक्ट को सेल कर पाए, कोई ज़्यादा सस्ते में ना कर पाए. एंड सेकेंड इज की एक्सक्लूसिव टेरिटरीज असाइन कर दें, जिसकी वजह से जो ये इंटर रिटेलर एक्सटर्नैलिटीज होती है, उन एक्सटर्नैलिटीज को रिड्यूस किया जाए. सो दिस वॉज अबाउट रिटेलर कॉम्पिटिशन. देन वी विल डिस्कस अबाउट इनडायरेक्ट कंट्रोल, कैसे मैन्युफैक्चरर अपना कंट्रोल सेटअप कर सकता है, बट दैट वी विल डिस्कस एट 1:30. सो यू गाइज कैन हैव योर ब्रेक इफ यू वॉन्ट टू डिस्कस समथिंग रिगार्डिंग योर प्रेजेंटेशन, और देर इज एनी डाउट प्लीज लेट मी नो. Otherwise, we just have two topics now, that is indirect.